a South Asian Canadian channel. पिपल दे पत्तिया वे कही खड़ खड़ लाई है, पत चढ़ पुराने वे रुत नव्या दी आई है। जी हाँ, अज दा मुद्दा जा अज दी वड्डी खबर की जेकर गल करिए ता तुसी मेरी इस शायरी दे नाल ही समझ गए होवोगे कि मेरा इशारा किधर नूं है। पहला थोड़ा स्वागत कर लैने आ वाई मीडिया दे चैनल वाई च, थोड़ा सारिआं दा स्वागत है। तो खबर जिहड़ी है वड्डी दी शुरुआत करांगे, तो शुरुआत होएगी अज मनप्रीत बादल दी। मनप्रीत बादल नूं जवाब भी अज शायराना अंदाज दे विच राजा वड़िंग ने दिता है कि यह पूरा मामला की ओ मनप्रीत बादल कांग्रेस छड्ड बीजेपी च चले गए, उस ते विचार चर्चा जिहड़ी है करांगे। मेरे नाल मेरे सहयोगी करणवीर ने, करणवीर तुहाडा बहुत बहुत स्वागत है। सत श्री अकाल जी। सर सत श्री अकाल करण जी। करण, जिस तरह अज मनप्रीत बादल ने कांग्रेस नूं छड्ड बीजेपी का पल्ला फड़िया है, अते उस तो बाद पंजाब कांग्रेस के प्रधान राजा वड़िंग का वो ट्वीट जिहड़ा जिहदियां 17 मैं प्रोग्राम की शुरुआत के जिवें कही हाँ, तो किते ना किते बहुत कुछ साफ हो जाता है कि क्यों दो बंदे जिहड़े ने एक पार्टी के विच नहीं रहिंदे, ते क्यों मनप्रीत बादल जिहड़े ने ओह अपने भाषण के विच जां अपनी स्पीच के विच कांग्रेस के विच धड़िया की गल करते हुण तां ਉਹ ਵੀ ਕੁਛ ਕੁਛ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਫ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀਆਂ ਨੇ। ਇਹੀ ਕਾਰਨ ਹੈ ਕਿ ਅੱਜ ਹਰ ਕੋਈ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਦਲ ਦਾ ਕਾਂਗਰਸ ਵਿੱਚੋਂ ਜਾਣਾ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਬੜਾ ਵੱਡਾ ਕਾਰਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਹੋ ਸਕਦੇ ਨੇ। ਤਾਂ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਨੇ ਵੀ ਕੋਈ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਨੇ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਜਾਂਦਿਆਂ ਹੀ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਟਵੀਟ ਕੀਤਾ, ਅਤੇ ਟਵੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਚਲੋ ਪੰਜਾਬੀ 'ਚ ਕਹਿੰਦੇ ਚੰਗਾ ਹੋਇਆ ਮੱਥਿਓਂ ਲਿਆ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਉਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਟਵੀਟ ਜਿਹੜਾ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਉਹ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦਾ। ਕਰਨਵੀਰ, ਸ਼ੁਰੂਆਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਪਹਿਲਾਂ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਪੂਰੀ ਖਬਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਦਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਹ ਤੁਹਾਡੀ ਟਿੱਪਣੀ ਲਊਂਗਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਸ 'ਤੇ ਹੋਰ ਚਰਚਾ ਕਰਾਂਗੇ। ਜੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਗੱਲ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਦਲ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਸਮੇਂ 'ਤੇ ਖਜ਼ਾਨਾ ਮੰਤਰੀ ਰਹੇ ਨੇ ਜੀ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਦਲ ਵੱਲੋਂ ਅੱਜ ਸਵੇਰ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਕੁਛ ਹੀ ਸਮੇਂ ਦੀ ਪਹਿਲਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ ਕਿ ਜਦੋਂ ਉਹ ਦੱਸਦੇ ਨੇ ਕਿ ਇੱਕੋ ਦਮ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਰਿਜ਼ਾਈਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਚੌੜਾ ਮਤਲਬ ਕਹਿ ਸਕਦਾ ਕਿ ਪੱਤਰ ਲਿਖਿਆ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਦੇ ਨਾਮ 'ਤੇ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਸਮੇਂ 'ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਜਾਂ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਥ ਨਹੀਂ ਮਿਲਿਆ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਧੜੇ ਬੰਦੀਆਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਪੂਰਾ ਜਿਹੜਾ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਸਾਰੀ ਮਤਲਬ ਚਿੱਠੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਉਹ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਦੇ ਨਾਮ 'ਤੇ ਲਿਖੀ, ਜਿਹਦੇ ਵਿੱਚ ਰਿਜ਼ਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨੇ ਸਾਰੀ ਡਿਟੇਲ ਦੱਸੀ ਹੈ। ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਕੁਛ ਮਿੰਟਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦਿਖਾਈ ਦਿੰਦਾ ਹੈਗਾ ਕਿ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਦਲ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜੀ, ਅਤੇ ਇੱਕ ਵੱਡੇ ਜਿਹੜੇ ਮੰਤਰੀ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਭਾਰਤੀ ਜਨਤਾ ਪਾਰਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਾਮਲ ਕਰਾਉਂਦੇ ਨੇ। ਪਰ ਇੱਕ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਝਟਕਾ ਜਿਹੜਾ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਾਂਗਰਸ ਨੂੰ ਆਇਆ, ਇੱਕ ਕਿਉਂਕਿ ਵੱਡਾ ਚਿਹਰਾ ਸਨ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਜ਼ਾਨਾ ਮੰਤਰੀ ਰਹੇ ਹੋਣ, ਅਤੇ ਕਾਫੀ ਸਮੇਂ ਦੀ ਦੇਖੀਏ ਤਾਂ ਕਾਫੀ ਸਮੇਂ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਕੰਮ ਕਰਨ ਦੇ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਾਂਗਰਸ ਨਾਲ ਜੁੜੇ ਰਹਿਣ ਦੀ ਉਹ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਵੀ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੋਵੇ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਦਲ ਬਿਲਕੁਲ ਕੋਈ ਹਿੱਸਾ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਹੇ ਸੀ। ਮਤਲਬ ਚਾਹੇ ਭਾਰਤ ਜੋੜੋ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਦੀ ਭਾਰਤ ਜੋੜੋ ਯਾਤਰਾ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਚਲੀਏ ਜਾਂ ਹੋਰ ਜਿਹੜੇ ਮਤਲਬ ਕਾਂਗਰਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਦੋਂ ਦੇ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਪ੍ਰਧਾਨ ਬਣੇ ਨੇ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਉਦੋਂ ਦੇ ਉਹ ਮਤਲਬ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅਲੱਗ ਹੀ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਨੇ। ਮਤਲਬ ਦਿਖਦੇ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੇ ਮਤਲਬ ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੁੰਦਾ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ। ਤਾਂ ਇੱਕ ਜ਼ਰੂਰ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਝਟਕਾ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਕਾਂਗਰਸ ਨੂੰ ਲੱਗਿਆ ਹੈਗਾ। ਪਰ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਨੇ ਆਪਣਾ ਟਵੀਟ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ, ਤਾਂ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਨੂੰ ਕੋਈ ਫਰਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ ਹੈਗਾ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਕੌਣ ਆਇਆ ਕੌਣ ਗਿਆ ਪਤਾ ਨਹੀਂ। ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਟਵੀਟ ਦੇ ਮਾਧਿਅਮ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਖੁਸ਼ੀ ਜ਼ਾਹਰ ਕੀਤੀ ਹੈ ਕਿ ਚੰਗਾ ਹੋਇਆ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਕਿ ਅੱਜ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਜਦੋਂ ਕਾਂਗਰਸ ਸੱਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਸੀ ਤਾਂ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਦੀ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਦਲ ਹੋਣਾ ਦੇ ਨਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਂਝ ਹੀ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ ਸੀ, ਸ਼ਰੇਆਮ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਖੁੱਲੇ ਮੰਚਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਇਹ ਬੋਲਦੇ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਸਨ। ਇਸੇ ਧੜੇਬਾਜ਼ੀ ਕਰਕੇ ਹੀ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਸ਼ਾਇਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਹੈਗੀ ਵੀ ਧੜੇਬਾਜ਼ੀ ਜਿਹੜੀ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਧੜੇਬਾਜ਼ੀ ਇੱਕ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਫੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ। ਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜੇ ਮਤਲਬ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਿਆਸੀ ਜਿਹੜੇ ਦੂਸਰੇ ਪਾਰਟੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਬਿਆਨ ਨਜ਼ਰ ਆਏ ਸੀ ਕਿ ਜਿਵੇਂ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਦੀ ਭਾਰਤ ਜੋੜੋ ਯਾਤਰਾ ਵੀ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਛੱਡੋ ਤੁਸੀਂ, ਪਹਿਲਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਾਂਗਰਸਾਂ ਨੂੰ ਜੋੜ ਲਓ, ਜਿਹੜੇ ਕਾਂਗਰਸੀ ਵਰਕਰ ਨੇ ਜਾਂ ਆਗੂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹੀ ਜੋੜ ਕੇ ਰੱਖ ਲਓ। ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਕਰਤੀ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਦੀ, ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਵੀ ਦੇਖੋ ਸਟੇਜ ਦੇ ਉੱਪਰ ਰਾਹੁਲ ਗਾਂਧੀ ਵੱਲੋਂ ਕਿੰਨੀ ਵਾਰ ਜਿਹੜੀ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਕੀਤੀ ਗਈ ਕਿ ਪ੍ਰਤਾਪ ਸਿੰਘ ਬਾਜਵਾ ਕੇ ਕੁਛ ਆਪਣੇ ਵਿਚਾਰ ਵਿਮਰਸ਼ ਕਰਨ, ਤਾਂ ਹੋਰ ਵੀ ਕਾਫੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਕਾਂਗਰਸ ਨੂੰ ਮਤਲਬ ਕਹਿਦੀਆਂ ਨੇ। ਮਤਲਬ ਭਾਰਤ ਜੋੜੋ ਯਾਤਰਾ ਇੱਕ ਅਲੱਗ ਮੁਹਿੰਮ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਪਰ ਇੱਕ ਬਿਖਰਨ ਵਾਲਾ ਕੰਮ ਹੋ ਰਿਹਾ ਮਤਲਬ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਮੈਂ ਰੋਕਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਮੇਰਾ ਧਿਆਨ ਇੱਕ ਵਾਰ ਫਿਰ ਦੁਬਾਰਾ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਟਵੀਟ 'ਤੇ ਚਲਾ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਟਵੀਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਅਮਰਿੰਦਰ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਨੇ ਟਵੀਟ ਦੇ ਮਾਧਿਅਮ ਦੇ ਰਾਹੀਂ ਸ਼ਾਰਿਆਨਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਰੱਖੀ ਹੈ, ਭਾਵੇਂ ਕਿ ਪਹਿਲਾਂ ਜਿਹੜਾ ਟਵੀਟ ਆਇਆ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਸੀ ਕਿ
मनप्रीत बादल जिहड़े हैगे आ उह राजनीति दे भुखे आ, जां इह कह लईए कि सियासत दे पावर दे भुखे आ। इही कारण जदों कांग्रेस दा वेला सी, जदों लग रहा सी कि कांग्रेस आ रही है, तां उह कांग्रेस दे विच शामिल होए, 5 साल पूरा आनंद माणिया, ते हुण जदों औखा वेला है तां उह बीजेपी दे विच चले गए हैगे। पहला ट्वीट उहनां दा अपना इही सी, ते दूजा ट्वीट जिहड़ा सी उहनां दे इशारे नाल अंदाज़ दे विच जिवें उहनां ने कहा कि पीपल दे पत्तिआं वे केही खड़ खड़ लाई है, पत्त चढ़ पुराने वे रुत नव्या दी आई है। मतलब कि जिहड़े जिहड़े कांग्रेस दे विच पुराने बोर्ड सन जां पुराने पत्ते सन उह हुण जा चुके आ, मतलब कि जांदे पे हैगे उहनां दे विचों, मनप्रीत बादल भी आ, ते उत्थे ही हुण जिहड़ी है नवे जिहड़े जिन्हां नूं पहलां इन्नी तवज्जो नहीं मिलदी सी कांग्रेस दे विच, अज हुण रुत उहनां बंदिआं दी आ गई है कि हुण टाइम जिहड़ा हैगा नव्या दा आ गया। ते इस ट्वीट ने काफ़ी कुछ जाहर किया राजा बड़ीन दीआं भावनावां नूं लैके। मनप्रीत सिंह बादल नूं नाले तां उह बोल भी गए, नाले ट्वीट भी कर गए, ते नाल जिहड़ा हैगा लोकां नूं भी संदेश दे गए कि हुण जिहड़ा समां पंजाब कांग्रेस दे विच नवें जथेबंदी जिहड़ी बणी है उसदा हैगा। ठीक है, धड़ेबाजी हर इक कहिंदे आ पार्टी दे विच जरूर हुंदी है, पर जिस तरह मनप्रीत बादल ने अज कांग्रेस नूं छड्डिया, क्योंकि समा समा अजे भारत जोड़ो यात्रा, कल जिवें कि कल पठानकोट दे विच रैली होण जाणी है, रैली होनी है कल जी, ठीक है ना, कल रैली होनी है, रैली तो बाद जिहड़ा उह जम्मू कश्मीर वल नूं जिहड़ी है भारत जोड़ो यात्रा चलेगी। महज एक दिन पहला जिहड़ा हैगा एक झटका कांग्रेस नूं जिहड़ा उह मनप्रीत बादल ने दिता है, भाजपा ने दिता हैगा, जो पिछले कुछ समय तो आपां लगातार वेख रहे सी कि भाजपा कहिंदी सी कि जिहड़ी भारत जोड़ो यात्रा इह भारत जोड़ो नहीं, भारत तोड़ो यात्रा है। दूजा पंजाब दे विच तां कुछ किसे दा भी किसे दे नाल मूंह जिहड़ा हैगा उह नहीं लगदा, जां इह कह लईए कि धड़िआं च वंडी होई आ, तां उही चीज़ां जिहड़ियां ने अज स्पीच दे विच मनप्रीत बादल ने भी जिहड़ियां उह साफ कीतियां। करन जी, गल आपां इही गल कर रहे सीगे, जिवें लगातार तुसीं कह रहे हो कांग्रेस जिहड़ी कह रही है अपने आप नूं मजबूत करदी जा रही है, पर दूजे पासे जिहड़े उहनां दे वड्डे लीडर ने उह कांग्रेस नूं छड्डदे जे नज़र आ रहे हैं। जिवें तुसीं करदे सुनील जाखड़ सीगे, सब तों पहलां गल करी कैप्टन अमरिंदर सिंह सीगे उह इह सुनील जाखड़ सीगे, उस तों बाद डॉक्टर राजकुमार वेरका रहे, मनप्रीत बादल रहे। कह सकदे आ कि जिहड़ी कांग्रेस आ उह बीजेपी दे विच जांदी नज़र आ रही है। हुण नवां एक नाम लगा सकदे कि भारतीय जनता पार्टी दा, भारतीय जनता पार्टी बीजेपी कांग्रेस पंजाब, आपां कह सकदे कि पंजाब दे विच उही है, तां जरूर मतलब एक कह सकते हैं कि बदलाव तो की कह सकते हूँ, उही बंदे ने, उही कांग्रेस है, उही चेहरे ने जिहड़े हुण उह पहलां कांग्रेस दे झंडे थले लड़दे सन। मैनूं एक ट्वीट कर, मैं तुहानूं रोकना चाहांगा, एक ट्वीट मैं होर गल करांगा। जदों मनप्रीत बादल जिहड़े ने भाजपा दे विच शामिल हुंदे ने, तां एक व्यक्ति ने ट्वीट किया, मैं खुद जो ट्वीट पढ़िया, ट्वीट दे विच की सी कि यार समझ नहीं आउंदी इहनां लोकां दी, ਇਹ ਉਹੀ ਵੀ 15-20 ਬੰਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਸਮਾਂ ਰਹਿੰਦੇ ਕਦੇ ਇੱਧਰ ਅਤੇ ਕਦੇ ਉੱਧਰ ਲਾਈ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਪੰਜਾਬ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਇਹਨਾਂ 20-15-20 ਬੰਦਿਆਂ ਦਾ ਹੀ ਗੁਲਾਮ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਕਿਤਨਾ ਕਿਤੇ ਉਸ ਬੰਦੇ ਦੀ ਮਨਸ਼ਾ ਤੋਂ ਜ਼ਾਹਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਭਾਵਨਾਵਾਂ ਨਿਕਲ ਕੇ ਬਾਹਰ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹ ਸਾਫ਼ ਹੁੰਦੀਆਂ ਕਿ ਭਾਈ ਰਿਐਲਿਟੀ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨਵਿਆਂ ਨੂੰ ਮੌਕਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦੇਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ। ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਨਾਮ ਬਦਲ ਜਾਂਦਾ ਪਰ ਚਿਹਰਾ ਜਿਹੜਾ ਹੁੰਦਾ ਉਹ ਪੁਰਾਣਾ ਹੁੰਦਾ। पर जिवें तुसीं देख रहे हो कि चेहरे जरूर, मतलब कह सकते हैं कि चेहरे उही ने, पार्टी बदल गई है, कि वह कम कार वह दुबारा उवें रहणगे जिवें कांग्रेस दे विच चल रहा सी, उवें बीजेपी दे विच चलन लग जूगा जिस तरह उन्हां नाल इह चल रहेगा इस सिस्टम जी। तो जरूर एक बदलाव आ जिहड़ा लोक उह भालदे ने कि जे बीजेपी आ रही है तो बीजेपी नूं क्यों उह मतलब लोक कहणगे भी हाँ कि बीजेपी पंजाब दे विच आवे या कोई भी पार्टी है जिहड़ी उह नवीं जिहड़ी पार्टी है उह आवे, क्योंकि हर एक पार्टी हर एक जिहड़े लोक ने उह पार्टियां तों ही करदे ने कि साडी जिहड़ियां समस्यावां सुणे आ, साडे मुद्दे जिहड़े उह हल कीते जाण। बहुत अज तो कुछ समय पहला की गल करिए भारतीय जनता पार्टी जो किसानी अंदोलन सीगा बीजेपी के वड्डे नेतावान के सामने मतलब एक बहुत वड्डा एक पहाड़ खड़ा हो गया सी, क्योंकि किसान उस बीजेपी के लीडर के बा घर के बाहर जाके धरने ला लेंदे सन, उन्होंने बाहर निकलना औखा हो जाता सी, एक तरह का वो सिस्टम आ। उदों कह सकते हैं कि इन्होंने उन्हों का साथ दिता किसानी अंदोलन के, यही कांग्रेस ही जिहड़े वड्डे लीडर की गल करिए, हुण अज वो आप भाजपा के शामिल हो गए, तो किस तरीके किस मूँह लैके कह सकते हैं भी वो लोगों के जाणगे कहणगे जी अज असी कांग्रेसी हैं, कल असी हुण असी मैं घंटे बाद मैं कह रहा कि मैं भारतीय जनता पार्टी के शामिल हो गया, तो उही लोग ने, उही जनता है पंजाब की, तो उन्होंने मतलब किवें टैकल करनगे, वो ਕਿਵੇਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣਾ ਚਿਹਰਾ ਦਿਖਾਉਣਗੇ, ਤਾਂ ਕਿਵੇਂ ਮਤਲਬ ਕਹਿਣਗੇ ਉਹ ਬੀਜੇਪੀ ਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਿਵੇਂ ਕਰਨਗੇ। ਤੁਹਾਡੀ ਇਸ ਗੱਲ ਤੋਂ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਵਾਕਫ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਰਾਜਨੀਤੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਅਜਿਹੀ ਹੈ ਕਿ ਰਾਜਨੀਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੀਨ ਇਮਾਨ ਤਾਂ ਪਹਿਲੀ ਗੱਲ ਤਾਂ ਮਤਲਬ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਮਾਂ ਪੈਣ 'ਤੇ ਨੇਤਾਗਣ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਕਦੋਂ
किस दे नाल मिल जाण, इह जिहड़ा उह समां ही दस पाउंदा। भावें कि एक दिन पहलां जिस व्यक्ति दे खिलाफ लीडर बोलदे हुंदे ने तां अगले दिन उसी लीडर दे नाल हत्थ मिलांदे स्टेजां दे उत्ते फोटोआं खिचवाईआं जांदीआं ने। राजनीति आ, राजनीति दे विच सब कुछ जायज़ हुंदा है। ठीक है, अज भाजपा दे विच ओ सारे कांग्रसी लीडर, वड्डे लीडर जिन्हां दी गल कर रहे सी तुसीं कि डॉक्टर राजकुमार वेरका होण, डॉक्टर राजकुमार वेरका होण, उस तो बाद खुद कैप्टन मुख्यमंत्री जिहड़े रहे ने, मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह भी जिहड़े सन ओह भी होण, सुनील जाखड़ होण, फिर मनप्रीत सिंह बादल होण, होर कई लीडर जिहड़े आ, बलबीर सिंह दा नाम भी आया सी। ठीक है, पहला तां मतलब बहुत सारे लीडर जे ने जिन्हां ने टॉप जिन्हों कहने हैं, क्योंकि अद्धी नालों ज्यादा सबका कैबिनेट मिनिस्टर जिहड़े ने उह अज भाजपा दे विच ने। मैं थोड़ी गल मान लिया जी, भावें भाजपा से चले जाण पर लोग तो उही ने। लोगों हुण लोगों यकीन दिखाउणा बहुत मुश्किल होएगा अज दे समय की गल करिए। आपां टारगेट जो भी है बीजेपी का पंजाब दे विच, पर एक जिहड़े लोग ने बहुत सियाने हो चुके ने, इस करके ताही बदलाव बदलाव के चक्कर दे विच आम आदमी पार्टी पंजाब दे विच आई है जी। नहीं पर हुण आम आदमी पार्टी नूं भी लोग जिहड़े इन्ने कुछ नहीं नजर आउंदे, क्योंकि कानूनी व्यवस्था नूं लै के तो लगातार जिहड़ी है उह आम आदमी पार्टी नूं ते सवाल खड़े हुंदे रहे हैगे। ठीक है, असीं अपनी जिहड़ी जिहड़ा मुद्दा जां जिहड़ी चर्चा उस नूं किसी होर पासे नहीं लैके जांदे, पर फिलहाल जिस तरह मनप्रीत सिंह बादल जिहड़े ने उह अज पार्टी दे विच भाजपा च शामिल होए है, ते जिथे उन्हां ने आरोप लगाया कि मैं धड़िया की राजनीति का शिकार होया, तो जिस करके मैं कांग्रेस के धड़े हुए ने, कला पंजाब ही नहीं पूरे देश के कांग्रेस का यही हाल है। तो उन्होंने अपने जो वित्त मंत्री रहे ने तो उन्होंने जोड़ा रिजाइन भी दिता से, उन्होंने कहा कि मैं पंजा हज़ार करोड़ रुपया जी एस टी लैके मैं लैके आया सी पंजाब दे विच, पर उसकी गल ही चर्चा ही नहीं की गई। मैनू कित भी जोड़ा है इस चीज़ को उजागर ही नहीं किया गया है, शायद उन्होंने लगा भी मैंने मान सम्मान नहीं दिया गया, उजागर नहीं किया गया। हाँ, मेरे सिर जिहड़ा वो भांडा जरूर फोड़ा गया, क्योंकि मैंने पंजाब की अर्थव्यवस्था को लेकर कुछ सख्त फैसले ले सन, जिस करके मैं कांग्रेस के विच ही जिहड़ा सी विरोध का जिहड़ा वो सामना करना पिया। बहुत सारी गल्लां दे नाल जिहड़ा उन्होंने अज पार्टी तो जिहड़ी है कांग्रेस तो अलविदा ली है, वो 2016 दे विच उन्हां वालों कांग्रेस ज्वाइन की थी, लगभग 7 साल वह कांग्रेस रहे ने, हुण नवीं पारी जिहड़ी है वह बीजेपी दी वलों बीजेपी दे विच शुरू जिहड़ी है वह करन जा रहे ने। अगली खबर वल वधदे हां ते गल करांगे अज मोहाली दी। मोहाली दे विच जिवें कि असीं पहलां भी कहा कि सिख जथेबंदियां दे वलों एक मोर्चा बंदी सिंघां दी रिहाई नूं लैके उत्थे चल रहा है, वड्डी तादाद दे विच लोक उत्थे पहुँच रहे ने, वख वख जथेबंदियां होण, वख वख राजनीतिक आगू होण, हर कोई इस मोर्चे नूं सपोर्ट करदा नज़र आ। पर दूजे पासे अज उत्थे एक अजिही घटना वापर जांदी है जिस कारण सानू ए चर्चा जिहड़ी है वह करनी पै रही है। चर्चा की है, खबर की हुई है, खबर है IGPC प्रधान हरजिंदर सिंह धामी दे उत्ते हमला। बिल्कुल तुसी तस्वीरां च वी वेखोगे कि हरजिंदर सिंह धामी दे उत्ते अज हमला हो जांदा है, उन्हां दी गड्डी दे शीशे तोड़ दित्ते जांदे ने, उन्हां नूं मंदभागा मतलब कह लिए कि मंदी शब्दावली जिहड़ी है उह बोली जांदी है, उन्हां नूं सुनना पैंदा है। उन्हां दे नाल IGPC दे कुछ अधिकारी जां जिहड़ी फोर्स जिहड़ी हुंदी है IGPC वाली उह भी जरूर हुंदी है, जिस करके उह उन्हां नूं बचा के लैके जाण दे विच वी कामयाब रहिंदे ने, पर लोकां दे इस गुस्से दे कारण किते ना किते एक वार फिर अक्स जिहड़ा हैगा उह जिथे सिख दा अक्स खराब हुआ है उत्थे ही सानू जरूरत है समझण दी कि अज असी बंदी सिंघां दी रिहाई दे लई मोर्चा लगाया सी, ना कि IGPC दे खिलाफ असी कोई मोर्चा लगाया होया। जेकर IGPC प्रधान उत्थे आ के इस मोर्चे च शिरकत करदे ने तां इसका बल मिलना ही है, घटना नहीं सी। जी करण, की कहोगे? सर, सब तो पहला गल करिए जिहड़ी ये खबर सामने आई है, मतलब इस तरह की जिहड़ी चीज़ है वो बहुत निंदन योग हैगी है, मतलब कोई वधिया अक्स नहीं हैगा, क्योंकि सिख जथेबंदियां ने SGPC दे प्रधान रहे ने, तां एक वड्डी शख्सियत ने, सिख धर्म नूं प्रचारक भी रह रहे ने, मतलब रीप्रजेंट करते हैं सिखिज़म नूं, तां जिहड़े दूजी वल गल करिए जिहड़े दूजे नौजवान जां कोई सिख जथेबंदियां जिहड़ियां उत्थे मौजूद सी जिन्हां वल्लों ये कुछ किया गया हैगा, शायद वो माड़े आंसर भी कह सकते हैं, उन्हां दे विच कुछ हो सकते हैं। तो इस तरह का जिहड़ा अक्स है जिहड़ा वो मतलब पूरे पंजाब की गल करिए, पूरे भारत की गल करिए, पूरे संसार की गल करिए, तो उत्थे सिखां दा गलत जिहड़ा हैगा अक्स मतलब खराब हुंदा नज़र आ रहा है। अजिहियां चीज़ां नहीं होनियां चाहीदियां हैगियां। यह जी अज हुई है खबर बहुत मंदभागी खबर हैगी है। तो इस जे आप गल करिए जिमें श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी के जोड़े प्रधान ने हरजिंदर सिंह धामी वो उस मोर्चे के उन्होंने समर्थन कर पहुंचे सन, क्योंकि सिख गल करिए सिख जथेबंदियां जोड़े सिख आगू ने जो आप कह सकते हैं
या मतलब कह सकते अमृ अमृतधारी सिख या बंदी सिंघां दी गल करिए, बंदी सिख ने जिहड़े काफ़ी समय तो जेलों के बंद ने, उन्होंने लैके एक वड्डी मुहिम है जिहड़ी हैगी आ उह जरूर चल रही है कि उन्होंने जेलों चो जल्दी रिहा किया जाए क्योंकि वह सजावं पूरियां कर चुके हैं। तो इस दे विच एस जी पी सी वालों भी बहुत वड्डे कदम चुके गए हैं, उन्होंने वालों भी पूरी मतलब कह सकते हैं एक पूरा ग्राउंड लैवल से पूरी मेहनत की गई है, जिवें आप कह सकते हैं दस्तकी मुहिम में लैके गल की जाए, या श्रोमणी गुरद्वारा प्रबंधक कमेटी के प्रधान हरजिंदर सिंह धामी उन्होंने वालों भी जोड़े है पूरे मतलब इस तरह के काम किए जा रहे हैं, या उन्होंने वालों पूरी तैयारियां की जा रही हैं कि हाँ उन्होंने वालों लोगों जागरूक कराया जा रहा है कि जी सिख जथेबंदियां जे सिख नौजवान जो जेलों बंद ने उन्होंने रिहा किया जाए। सरकारों बहुत बार बेनती भी की गई ने, अपीलों की गई ने, चिट्ठिया लिखिया गई ने, जोड़े भी मतलब तरीके उन्होंने लग्या कि जोड़ा सही तरीका हैगा वह जरूर अपनाया गया, पर एक जदों अजि घटना सामने देख के आँदी हैगी है तो एक कह सकते हैं कि आप एक मुद्दे तो भटकते नज़र आ रहे हैं, जबकि आप एक नौजवान की वीडियो भी सामने आई सी, उसने कहा कि आप एक झंडे के थले कट्ठे होइए, जिन्हें धर्म के गुरु कह सकते हैं, धर्म के प्रचारक कह सकते हैं, सिखिज़म रिप्रजेंट करते हैं, या जिहड़े कह सकते हैं मतलब सिख दे सिखिज़म दे मतलब गुरु कह सकते हैं उन्होंने, या होर जिहड़े प्रचारक ने वो जरूर कट्ठे होण एक जगह ते एक झंडे दे हेठ रह के इस एजेंडे नूं जिहड़ा एक लड़ाई नूं लड़न, जिहड़ा संघर्ष है इसनों नजिठण। पर हुण देखण वाली गल होएगी कि जिहड़ी इह चीज़ां ने सामने के किवें आ रही ने, तो लोग हुण जिहड़ा हैगा उत्थों जाण तों भी कुरेज करनगे, क्योंकि जिहड़े सिख प्रचारक ने जे इहो जिही गल हो जाती है एस जी पी सी दे प्रधान नाल हो जाती है तो एक आम बंदा उत्थे किवें जाऊगा जी, तो थोड़ी जी मतलब जिहड़ियां उत्थे मतलब कि शरारती अंसर हैं या कोई भी जिहड़ा भी जिस भी जिन्हां वल्लों भी कीता गया हैगा तो उन्होंने मतलब उन्होंने लिए मतलब सही नहीं है। बिल्कुल करन, क्योंकि जेकर आप हरजिंदर सिंह धामी की गल कर ली तो हरजिंदर सिंह धामी भावें कि एस जी पी सी के प्रधान ने, बट उन्हों का एक अपना भी जिहड़ा हैगा स्टेटस है, उन्हों का उन्होंने लोग भी चाहते हैं, क्योंकि मैं पता है कि उन्होंने जिहड़े अपने शहर के लोग ने उन्हों तक ये कहते हैं कि वो शख्सियत ने जिहड़े कदे ना तो सिक्योरिटी ना लैके चलते हैं, तो दूजी वह पासे गल करिए जो तक सिक्योरिटी उन्होंने घर पहुँचती है एक तरह की सवेरे सवेरे तो अद्धे शहर का गेड़ा लगा के आ जाते हैं, तो जिहड़ा व्यक्ति पिछले काफ़ी समय तो बंदी सिंह की रिहाई के बारे गल कर रहा हो हर हिला वसीला जिहड़ा हैगा उसने वरत्या होवे, पर जो ओह इस मोर्चे दे विच शामिल हुंदा है ता किते ना किते जिहड़ा हैगा जिहड़ा विरोध हुंदा है ओह देखो विरोध करना हर एक दा अपना काम है, बट विरोध नूं हिंसक रूप देना ओह गलत है। तुसीं विरोध करना ठीक है, तुसीं विरोध करो क्योंकि तुसीं श्रोमणी अकाली दल दा विरोध कर रहे हो, पर किते ना किते तुसीं जदों विरोध करदे हो हिंसक हो जांदे हो तां उस दे नाल ओह अक्स खराब हुंदा है। इस नूं लैके भी साडे जिहड़े जथेबंदी बंदियां ने उहनां नूं थोड़ा होर ध्यान रखना होगा, जिवें तुसीं भी कहा कि कई वारी कुछ गलत आंसर जिहड़े ने ओह आ जांदे ने तां उहनां नूं भी जिहड़ा हैगा हुण रोकणा भी जी तवज्जो जी है वह इन्हों जथेबंदियों की ही बनती है। बिल्कुल जी बिल्कुल, उतें हम अगली खबर वाल वधांगे, गल करांगे मदन लाल जलालपुर की। मदन लाल जलालपुर जिहड़े उन्होंने पिंड है जलालपुर उत्थे अज विजिलेंस ने दस्तक दी है, उन्होंने कोठी की अज मिणती भी हुई है। जानकारी मिल रही है कि हुण शिकंजा जिहड़ा विजिलेंस का मदन लाल जलालपुर के उत्ते भी कसया जाना है, तो यही कारण है कि अज विजिलेंस ने जिथे उत्ते दस्तक दी है उत्थे ही हुण देखण वाला होगा कि विजिलेंस उन्हां ते किस तरह की कार्रवाई करती है, भावें कि मदन लाल जलालपुर जिहड़े सन उस समय घर नहीं सन। तो करन खबर की है, सब तो पहला जी अज तड़कसार सवेर की गल करिए विजिलेंस की एक टीम है टैक्नीकल टीम कह सकते हैं, उन्होंने वालों जदों मदन लाल घर जलालपुर के घर जाती है तो उन्होंने वालों उत्थे मिणती की जाती है, तो हाले तक पूरी खबर मतलब सूत्रों तो आप कह सकते हैं कि सूत्रों के हवाले तो यह खबर आई हैगी है कि जड़ा ये पर रेड क्यों की गई है हाले यदा मतलब मकसद क्लीयर नहीं होया, क्योंकि कोई भी विजिलेंस के टीम के अधिकारी ने हाले कोई भी इस तरह की जानकारी नहीं दी हैगी, ना ही कोई जे कह सकते मदन लाल जलालपुर के परिवारक मैंबर वालों कोई भी इस तरह की जी जानकारी मिली हैगी। फिलहाल इन्नी की जानकारी मिली है कि जो आरोप लगते आ रहे हैं मदन लाल जलालपुर जो कांग्रेस के एक विधायक रहे ने वड्डा चेहरा रहे ने काफ़ी समय तो उन्होंने उपर कोई ना कोई आरोप जे लगते आ रहे हैं, जिमें शराब की गल करिए आई टी जिस अपना आई टी जो पार्क बनना सर रायपुरे के गल करिए होर भी करप्शन को लैके या कह सकते डिवेलपमेंट लैके कोई ना कोई वो चर्चा के रेंदे बने रेंदे सन, तो उन्होंने उपर जी है विजिलेंस वालों एक जरूर शिकंजा कसते नज़र आ रहे हैं, मतलब हले क्लीयर नहीं होया है भी वह रेड किस परपज़ लिए की गई है, जरूर निकल के सामने आजगा कुछ ही समय के कुछ घंटे की गल करिए जरूर मतलब टीम वालों क्लीयर कर दिया जाऊगा, तो वो घर रेड जरूर की गई है, मतलब 8 तो जिहड़े 10 जिहड़े कह सकते हैं कि अधिकारी ने जिहड़े उत्थे उन्होंने घर पहुँचे सन दो गड्डियों के विच पहुँचे सन तो गिनती मिनती कर रहे थे, तो हले जब तक जिन्नी खबर सामने ये कि आमदन तो जिहड़े कह सकते हैं स्रोत जिहड़े ने
आमदन तो वध जायदाद प्रॉपर्टी बनाउण दे जिहड़े हैगे ने मतलब हाले फिलहाल इन्ना की क्लीयर होया कि उह जिहड़ी गल चल रही सी कि आमदन तो वध इन्हां कोले प्रॉपर्टी आ जां कुछ आ जां होर चीज़ां नहीं बनाई गईआं क्योंकि लगातार हमेशा तो ही जलालपुर जिहड़े ने उह काफ़ी चर्चा च रहिंदे ने चाहे कांग्रेस दी सरकार होवे उस समय भी उह काफ़ी चर्चा दे विच रहे ने ते हुण जदों विजिलेंस दा शिकंजा उहनां उत्ते कसिया जा रहा है तां वेखणा होवेगा कि आने वाले दिनां दे विच मदन लाल जलालपुर जिहड़े ने उहनां उत्ते विजिलेंस किस तरह की कार्रवाई जां किस तरह का केस जिहड़ा उह लैके आउंदी है क्योंकि लगातार आपां देख रहे हैं कि पूरे पंजाब दे विच खास करके उन्हां कांग्रसियां दे उत्ते जिहड़े ने विजिलेंस वल्लों कार्रवाइयां तेज़ कीतियां गईआं ने जिन्हां दे उपर आरोप जिहड़े ने पिछलियां सरकारां दे समय भी लगदे रहे ने ते उन्हां दी अपनी सरकार दे समय भी लगदे रहे होंगे। करन तुहाडा बहुत बहुत धन्यवाद। फिलहाल मैनूं भी दो इजाजत ते तुसीं जुड़े रहो वाई मीडिया ग्रुप दे नाल। धन्यवाद। A South Asian Canadian channel.